आज इस ओनिडा एसी को इस दीवार पे लगाने का है। प्लेट लगा दिया है। अब इसका इंडोर फ्लेयरिंग करके इंडोर हैंग कर दिया है। ये देखो हैंग। पाइप नीचे था, नीचे से ऊपर हम लोग लाए। देखिए अब मस्त फर्स्ट क्लास इसको यू बैंड मारे। अभी इधर से आउटडोर को टांग देंगे। देखो मैं आउटडोर को अभी टांग दिया है। अभी इसका फ्लेयरिंग कर दिया है। फ्लेयरिंग करने के बाद अभी इसका वायरिंग करना स्टार्ट कर देंगे। देखो अपन अच्छे तरीके से इसका फ्लेयरिंग कर दिया और अभी टाइट कर देंगे इसको। अब इसका फ्लेयरिंग टाइट कर दिया। अभी मैं वायरिंग करना चालू कर दिया हूँ। तो वायरिंग करने के बाद अब इंडोर के पास आ जाते हैं। तो फिल्टर लगा दिया अच्छे तरीके से। फिल्टर लगाने के बाद इसका अच्छे तरीके से इसका फिल्टर लग गया। अभी अपना एसी भी हैंग हो गया। तो अभी रेडी चालू करने के लिए तैयार हो गया। तो ऐसे वीडियो के लिए नेक्स्ट पार्ट के लिए फॉलो करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें।